आज हम देखेंगे बच्चों में जो सर्दी जुकाम या खांसी के लिए डॉक्टर्स जो भी मेडिसिन्स देते हैं उसी के बारे में देखेंगे। कौन कौन सी मेडिसिन दी जाती हैं डॉक्टर के द्वारा आपको। जैसे आपका कोई भी जैसे छोटा बच्चा है तो उसको सर्दी जुकाम हो जाता है, तो कौन कौन सी मेडिसिन्स जो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं अपन वही देखेंगे यार। और जो मैं आपको बताऊंगा मेडिसिन, ज़्यादातर उनमें से अपन 10 साल तक के बच्चों के लिए हैं। दो कैटेगरी में करूंगा मैं, एक करूंगा 5 साल से नीचे के में और एक रहेंगी अपनी 10 साल तक के लिए बच्चों के लिए। तो सबसे पहले देखते हैं अपन कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट। कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट क्या है अपना? एंटीबायोटिक प्लस कोल्ड प्लस कफ सिरप प्लस फीवर प्लस एंटी एलर्जिक प्लस इनहेलर्स। तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ? ये कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट रहता है। ये मेनली आपको डॉक्टर, अगर आप जैसे डॉक्टर को बताने गए किसी भी बच्चे को, उसको सर्दी जुकाम है, तो मेनली आपको ये कॉम्बिनेशन ही देगा डॉक्टर। मतलब जैसे एक दवाई नहीं देगा। जैसे बच्चे को खांसी चल रही तो हो सकता है वो उसके साथ कफ सिरप दे और फिर कोल्ड सिरप भी दे उसके साथ। इसलिए कॉम्बिनेशन में ट्रीटमेंट करते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा मिलता है कॉम्बिनेशन में ट्रीटमेंट करने का। इसलिए आपको कॉम्बिनेशन में, ऐसे आपको कोल्ड हुआ तो कोल्ड के साथ आपको कफ सिरप भी देता है और प्लस एंटीबायोटिक भी देता है। इन्फेक्शन भी हो सकता है, उस चांस हो सकते हैं, इसलिए तो अपन वही देखते हैं क्या क्या देते हैं कॉम्बिनेशन में, और पर्टिकुलर भी देखेंगे अपन। तो सबसे पहले देखते हैं अपन कॉमन कोल्ड। कॉमन कोल्ड के लिए आपको क्या, कॉमन कोल्ड के लिए अपना है सिनारेस्ट ड्रॉप्स। तो ये अपने 5 साल से नीचे के लिए। और अपना है सॉल्वेंट कोल्ड डीएस, ये अपना सिरप है, ये है 5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए। तो सिनारेस्ट ड्रॉप क्या 2.5 ml दे सकते हैं 2 बार। और सॉल्वेंट कोल्ड सिरप अपन 5-5 ml दे सकते हैं 2 बार। तो इसमें क्या है सिनारेस्ट ड्रॉप में, इसमें रहता है अपना, दोनों में कंटेंट आपको सेम मिलेगा। पैरासीटामोल, फिनानफिनाइन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनेमाइन मालेट। तो ये क्या करता है, पैरासीटामोल अपना रहता है फीवर के लिए, फीवर को अच्छा करता है। मतलब ये कॉम्बिनेशन वाली सिरप और ड्रॉप है। तो पैरासीटामोल अपना एंटी फीवर रहता है और फेनिलफिनाइनामाइन क्या रहता है, म्यूकस को बाहर निकालने में हेल्प करता है। और क्लोरोफेनेमाइन क्या करता है, एंटी एलर्जिक का काम करता है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं अपन। दूसरे नंबर पे अपना एंटी इन्फेक्शंस। मतलब ऐसे सिरप्स या सस्पेंशन या ड्रॉप जो भी कह सकते हैं, जो इन्फेक्शन को ठीक करते हैं। मतलब ये कॉम्बिनेशन में चला आता है डॉक्टर। आप कभी भी इलाज करवाओगे तो आपको सर्दी जुकाम होता है आपके बच्चे को, तो कॉम्बिनेशन में ये आपको देना ज़रूरी है, क्योंकि इससे इन्फेक्शन कम रहता है। और जो बार बार अपन को सर्दी जुकाम होता है बच्चे को, तो उससे ठीक करता है, ये बार बार ना हो इसलिए। तो इसमें अपना GP100 में क्या है अपना सिफेक्जाम क्या रहता है, एंटीबायोटिक का काम करता है। ये सेल वॉल को ख़त्म कर देता है बैक्टीरिया की। तो एक ये दे सकते हैं, ये 5 साल से बच्चे नीचे वाले बच्चे को दे सकते हैं। और जोसेफ है अपना सेफरोजोग्राम एक्जेटाइल रहता है जिसमें, तो ये 5 साल से नीचे को भी दे सकते हैं 2.5 ml, और 5 साल से ऊपर को भी 5-5 ml दे सकते हैं दिन में 2 बार। और फिर है अपना कप सिरप तीसरे नंबर पे। तो ये कप सिरप में अपना एस्कोरल LS ड्रॉप है, जो 5 साल से नीचे के बच्चे के लिए ड्रॉप रहती है, 2.5 ml देते हैं, 2-3 बार भी दे सकते हैं। और एस्कोरल D जूनियर सिरप है, तो ये 5 साल से ऊपर के बच्चे के लिए 2 बार देने, 5-5 ml। तो ये कप के लिए, कप को ठीक करता है। इसमें क्या रहता है एस्कोरल LS में, लीवोसल्ब्यूटामॉल सल्फेट। मतलब ये ब्रोंचाइटर रहता है, जो ब्रोंक की अपनी ट्यूब्स रहती हैं उनको रिलैक्स करता है। और एमरोवेक्सोल ये कह रहा था, ये अपना म्यूकस को वाइडन करता है। मतलब म्यूकस को आने में हेल्प करता है, अपना जो कफ रहता है उसको आने में। और गुनसेन रहता है, गुनसेन भी उसको अपना थिन करता है म्यूकस को। और इसमें अलग कॉम्बिनेशन है अपना एस्कोरल D जूनियर ड्रॉप में, सिरप में। तो इसमें अपना डेक्सामोर्फोन है और फेनिलरेफेनामाइन है, क्लोरोफेनेफेनामाइन मालेट है। तो ये सब अपने
ये एंटी एलर्जिक का भी और प्लस कफ का भी, दोनों का काम करता है। अब फोर्थ पे आपने फीवर। अब फीवर में क्या है, जैसे किसी को ज़्यादा फीवर हो जाता है तो सर्दी जुकाम में प्लस फीवर भी आ रहा है, उसको अलग से फीवर की भी दी जाती है मेडिसिन, उसमें ये एडजस्ट कर देते हैं। वैसे तो पैरासीटामोल का अपन ने देखा था, उसमें भी कॉम्बिनेशन था पैरासीटामोल का कप कोल्ड कोल्ड वाले सिरप में। लेकिन जब किसी को ज़्यादा होता है तो उसमें अलग से भी उसको ऐसी एडजस्ट कर देती हैं डॉक्टर, मतलब डोज को, कि दोनों कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो उसका। तो फीवर में अपना है T98 ड्रॉप्स में पैरासीटामोल रहता है, लगभग 100 mg के करीब रहता है इसमें। तो ये 2.5 ml दे सकती हैं दिन में 2 बार। और पैरासीटामोल ये अपनी 250 mg का है, तो ये कालपॉल 250 है। तो ये अपन बड़े बच्चों के लिए 10 साल तक के भी दे सकते हैं इसको। अब नेक्स्ट है अपना एंटी एलर्जिक। एंटी एलर्जिक क्या है, अपनी जो एलर्जी को कम करती है। जैसे कब कॉमन कोल्ड के साथ अपन को बच्चों को जैसे छींक वगैरह, ऐसे सीजनिंग वगैरह होती है या कुछ दाने वगैरह उड़ जाते हैं, तो उसको कम करने के लिए ये दी जाती है। जैसे मॉन्टेल एलसी किड है, तो ये टैबलेट रहती है, इसमें यही रहता है अपना लीवोसिट्रियान, डाइहाइड्रोक्लोर एंड मोकोलास सोडियम। तो ये लीवोसिट्रियान का एंटी एलर्जिक है, एंटी एलर्जिक का काम करता है ये। और मोकोलास सोडियम करता है, केमिकल को ब्लॉक कर देता है जो सोइलिंग और इन्फ्लेमेशन होता है जो एयरवेज में अपना, तो उसको ख़त्म कर देता है। तो ये इन दोनों में से कोई एक दे सकती हैं साथ में कॉम्बिनेशन के। जैसे टेलीकास्ट एल है अपना, ये सिरप है, और ये टैबलेट भी वही काम करती है। सिरप या टैबलेट में से कोई एक दे सकते हैं। अब सिक्स्थ है अपना इनहेलर्स। इनहेलर्स क्या रहता है, इनहेलर्स रहते हैं अपने लंग्स के लिए। तो लंग्स को में जो अपना म्यूकस रहता है और इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे निमोनिया वगैरह हो जाता है वो छोटे बच्चों में, तो आपको जैसे माइनर निमोनिया हो जाता है, तो उस केस में आपको इन सब ट्रीटमेंट के साथ आपको इनहेलर्स भी दिए जाते हैं डॉक्टर द्वारा। तो इनहेलर्स अपने क्या करते हैं, लंग्स में अच्छा इफेक्ट करते हैं। तो जो लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है बैक्टीरियल का, तो उसको ख़त्म करने में हेल्प करता है। अब अपना इसमें डोलिन और ब्यूडाकॉट इनहेलर, तो इनमें 5-5 निकलते हैं लगभग। तो अपना इनहेलर की जो मशीन रहती है उसमें डाल कर दिए जाते हैं। इसमें दोनों ही अलग सेपरेट भी दे सकते हैं और मिलाकर भी दे सकते हैं NaCl के साथ, नॉर्मल सलाइन में मिला करके ये दोनों आधे आधे कैप्सूल डाल के दिए जा सकते हैं। तो इसमें डोलिन में अपना क्या है, वही सैल्ब्यूटामॉल है और आइपराट्रोपियम है। तो ये वही काम करते हैं एंटी एलर्जिक, और उसका हेल्प करते हैं उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन में। और ब्यूडाकॉट में अपना ब्यूडिसोनाट। ब्यूडिसोनाट क्या है अपना, ब्यूडिसोनाट है अपना एंटी एलर्जिक। तो ये अपना क्या करता है, जो एलर्जिक रिएक्शन होते हैं, मतलब जैसे सांस फूल जाती है बच्चों में, या कोई अपना माइनर वो हो जाता है स्वेलिंग, तो उसको ख़त्म करने में हेल्प करता है। तो एक बात ध्यान रखनी है, अपन को बिना डॉक्टर की सलाह की अपन को कोई भी दवाई का यूज़ नहीं करना है, ये बात आपको ध्यान रखनी है।